दोस्तों अगर आप सोच रहे होंगे कि अंतरिक्ष में आवाज मौजूद नहीं होती तो आप गलत हो। ये आवाज इलेक्ट्रिक वेव के रूप में होती है जिसे सुनना हम सब के लिए इम्पॉसिबल है, लेकिन आज के टेक्नोलॉजी ने उस इलेक्ट्रिक वेव को मैकेनिकल वेव में कन्वर्ट करके हम उसे सुन सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ प्लेनेट का आवाज सुनते हैं। ये आवाज मैग्नेटिक एरिया से ली गई है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।